हेलो दोस्तों, आज हम रिपेयर करेंगे माइक्रोटेक का इन्वर्टर है। इसके अंदर प्रॉब्लम है कि ये बीप की आवाज़ कर रहा है लगातार। तो हम इसको रिपेयर करते हैं। तो मैं आपको दिखा देता हूँ ये किस तरह की आवाज़ कर रहा है। बैटरी की वायर में बैटरी में लगा देता हूँ। देखें, ये मैंने इसकी वायर लगा दी है बैटरी में और ये जो है बीप की आवाज़ कर रहा है लगातार। अब हम जो है इसको रिपेयर करेंगे। तो दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, और कोई सवाल है तो उसे कमेंट में करें तो हम जवाब देंगे। तो दोस्तों, इसका जो है हम पहले बैटरी की वायर हटा लेते हैं, और बैटरी की वायर हटाने के बाद इसकी जो हीटसिंक की जो ये दोनों फूटी लगी हुई हैं, ये नट, इन वाली वायर को हम ट्रांसफार्मर की इससे अलग कर लेंगे। इन्वर्टर के अंदर कुछ भी हम सर्किट के अंदर छेड़खानी करें, उसमें सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है पहले जो है ये ट्रांसफार्मर की जो वायर होती हैं, ये मोटी वाली हीटसिंक पे लगी हुई, इनको हटा लेना ज़रूरी होता है। नहीं तो हमारे जो मॉसफेट लगे होते हैं साइड में, ये पटक जाते हैं। तो इनको हटा लेते हैं हम पहले, फिर आगे चेक करेंगे। ट्रांसफार्मर की जो वायर आ रही है इसको हमने इससे हटा दिया है। तो अब हम क्या करेंगे, अब आगे का जो काम है, सबसे पहले हमारी जो ये ड्राइव आईसी है, इसकी वजह से ये समस्या आ रही है। तो सबसे पहले हम इसको निकालेंगे। तो इसको निकालना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि ये इनको मॉसफेट को ड्राइव देती है। कोई पिन अगर इधर उधर हो जाए तो हमारे मॉसफेट उड़ जाएंगे। तो इसकी जो ये आईसी है, ये निकाल करके हम इसको साफ़ करेंगे। इस आईसी को जो है स्क्रू ड्राइवर की मदद से या टेस्टर की मदद से जो है साइड से आराम से निकालनी चाहिए, नहीं तो इसकी जो है इधर की पिनें मुड़ जाती हैं। आराम से निकाल लें इसको। तो ये जो आईसी है हमारी बाहर आ गई है। अब जो हमारी जो ये पिनें हैं इसकी, ये हम ब्रश से अच्छी तरह से साफ़ कर और इसकी जो जड़ें हैं यहाँ पे, ये इसको भी अच्छी तरह से साफ़ कर जब लगाएंगे, इसको जो है ब्रश की मदद से हम साफ़ कर ऐसे लगा देंगे। क्योंकि हमारा जो है इसके अंदर ये कचरा आ जाता है, तो ये साफ़ हो जाए तो अगर वैसे ही इसकी प्रॉब्लम हो तो ये सही हो जाएगा। तो ये हो गया साफ़। और इसी तरह से जो है हम इसकी जो ICU की पिन है, इसको भी साफ़ कर लगाएंगे। आईसी को जो है मैंने साफ़ कर दिया है। अब हम इसको वापस लगाएंगे। तो वापस लगाने से पहले ध्यान रहे, जिस तरह से इसको हटाई है उसी तरह से लगाएंगे। ये देखें, इसके अंदर ये निशान है और इधर की साइड में ये नहीं है, और इसी तरह का जो निशान है ये इसके अंदर इधर है। तो ये निशान जो है हमारा इधर की साइड में आएगा। तो ये इसको हम इसी तरह से लगाएंगे और फिर इसको चेक करेंगे। तो ये जो है आईसी हमारी लग गई है। और अब जो है हम बैटरी की वायर इसमें लगा करके देखेंगे। ये बैटरी की वायर जो है मैंने इसमें लगा दी है, लेकिन जो हमारी जो प्रॉब्लम है वो अभी ऐसी की ऐसी ही है, लेकिन ये साफ़ करना ज़रूरी होता है। अब हम जो है इसका सर्किट पीछे से पलट करके चेक करेंगे। जो सर्किट है देखिए, मैंने ये पीछे से पलट लिया है, और अब मैं इसकी बैटरी की वायर लगाता हूँ। अब मैं बताऊँगा किस तरह से चेक करना है। तो ये देखें, ये जो है अब भी पी कर रहा है। तो ये जो हमारी, ये देख रहे हो, ये साइड जो होती है, ये इसको आईसी को कंट्रोल करने के लिए होता है। तो यहाँ से चेक करेंगे हम। अगर यहाँ से अगर ये काम नहीं करता सर्किट, तो फिर ये हमारी आईसी ख़राब होगी। इसे जो है हम इस तरह से लगाएंगे। देखें, यहाँ से ये हाथ लगाने से इसके नीचे की पिन से ये काम कर रहा है। जैसे ही ये हाथ लगाए, फ़ौरन बीप की आवाज़ इसने बंद कर दी है। तो ये जो है इस हिसाब से हमारी आईसी ठीक है। तो हमारी जो है, अब हम आगे देखेंगे, ये जो हमारी पीएफ लगी हुई है, इनकी वजह से भी हो सकता है। तो हम इसकी जो है पीएफ की जो है एक साइड से हम इनको काटेंगे। बैटरी की वायर हटा देता हूँ मैं पहले। ये इन दोनों पीएफ की जो है देखें, एक पिन ये काट दी है मैंने। और अब मैं इसको बैटरी का करंट दे करके देखता हूँ, हो सकता है अब काम कर जाए। तो देखें, ये जो है बैटरी का करंट देते ही हमारा जो सर्किट है वो ऑपरेट हो गया है। तो हमारी जो है ये वाली जो पीएफ है, एक ये पीएफ ख़राब है, तो इसको जो है बदलना भी कोई ज़रूरी नहीं है। चाहिए तो इसको हटी की हटी रहने दें, ऐसे ही हमारा सर्किट काम कर जाएगा। लेकिन हम इसको दूसरी नहीं भी लगाएंगे। इसको मैं तोड़ देता हूँ, बस यहाँ से जड़ से ही काट देता हूँ, और फिर इसको हम चला सकते हैं। मैंने तोड़ दी है। अगर हम इसको मल्टीमीटर से चेक करते तो हो सकता था कि ये मल्टीमीटर इसको सही बताए, लेकिन कुछ फॉल्ट ऐसे होते हैं जो मल्टीमीटर नहीं बताता। अब हम जो है इसको वापस बंद कर देंगे, फिर चेक करते हैं इसको। हमने जो है इसको लगा दिया है, वापस जैसे था वैसे कर दिया है। याद रहे, इसको जब भी चेक करें, ये जो है दोनों जो हमारी हीटसिंक की वायर है जो ट्रांसफार्मर से आ रही है मोटी वाली, दोनों इसको अच्छी तरह से टाइट कर ही बैटरी की वायर लगाएं। एक पे ना लगाएं, एक लगाओगे और अगर एक छोड़ दोगे तो फॉल्ट हो जाएगा। तो अब हम जो है बैटरी की वायर लगाते हैं बैटरी में।
तो इन्वर्टर जो है देखे अब जो है हमारी बीप की आवाज़ नहीं कर रहा है। बीप तो हमारी जब भी बंद हो गई थी। अब जो है हम इसको ऑन करते हैं। इन्वर्टर जो है देखें हमारा ऑन हो गया है। इसकी जो है एलईडी ये दिखाई नहीं दे रही है। देखें ये एलईडी हमारी जल गई है। और अब जो है आउटपुट भी हम देख लेते हैं काम कर रहा है या नहीं। तो हमारा जो इन्वर्टर है देखिए ये काम करने लगा है। इसको जो है चार्जिंग भी देख लेते हैं हम। देखें जैसे ही मैं लाइट जला रहा हूँ इसका जो है फ़ैन ऑन हो रहा है। तो फ्रेंड्स देखें अब जो है हम इसको इन्वर्टर को मेन दे देते हैं। चार्जिंग भी चेक करते हैं कर रहा है या नहीं। तो इसमें जो है मैंने मेन दे दी है। अब देखते हैं चार्जिंग कर रहा है या नहीं। तो दोस्तों देखें हमारा फ़ैन भी चल गया है और इसने जो है मेन भी ले ली है। इसने जो है चार्जिंग स्टार्ट कर दी है। तो गाइज़ वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। ओके, थैंक यू।